नमस्कार मेरे प्यारे मित्रों। आज मैं लेकर आई हूँ बमन कुंजल क्रिया जो आपके डाइजेशन सिस्टम को अच्छा करता है और हमारे वात पित्त और कफ जो होते हैं वो सारे हमारे बाहर निकल जाते हैं। उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, कौन सा प्रोसेस होता है, मैं आपको इसके बारे में बताने जा रही हूँ। हमने सबसे पहले जल को लिया था और इसमें हमने साल्ट को डाला है और आपको विशेष ध्यान रखना है, इसे हमें खाली पेट ही करना है। जब आप मॉर्निंग में उठते हैं, कहीं पर भी रहें, आप सिर्फ जल लेना है, सीधा नमक को थोड़ा सा डालना है, उसके बाद आप जल को पिएंगे। जब तक आपको लगे कि हमें वमन नहीं हो रहा है तब तक आप 2 गिलास 3 गिलास 4 गिलास आप पानी पीते रहें। उसके बाद आप वमन स्टार्ट करें। तो चलिए, और यही नहीं, आपके फैटी लीवर को, आपके वजन को भी ये कम करता है। सर दर्द, माइग्रेन संबंधी समस्याएं जितनी होती हैं उसके लिए भी ये बहुत ही लाभकारी बमन कुंजल क्रिया। तो चलिए, हमने इसमें हल्का गुनगुना किया है, अब हम जल को पी रहे हैं। अब हम दूसरा ग्लास ले रहे हैं, क्योंकि ग्लास छोटा है। ग्लास आपका बड़ा है तो बड़े ग्लास में 2 गिलास में पी सकता है, 3 गिलास में है, छोटा है, उस हिसाब से आप पानी को पीते रहें। देखिए, हम लगातार पानी पी रहे हैं। गैस भी ज़्यादा आपको नहीं देना है इसमें, क्योंकि गैस देंगे तो पानी कहीं ना कहीं आपके बॉडी में तुरंत एडजस्ट करेगा, बर्न करने में आपको प्रॉब्लम होगी। अभी भी लग रहा है थोड़ा सा जल है, मध्यमा और तर्जनी फिंगर को अंदर डालेंगे, हल्का सा पुश करेंगे और थोड़ा सा झुकेंगे। लगभग जल बाहर निकल चुका है। जो हमारे पित्त होते हैं, कफ होते हैं, पित्त होने से हमें सर में दर्द होता है, हमें डिप्रेशन आता है, इससे अधकपारी होती है, सर दर्द होता है। इसके लिए आप घर बैठे बमन कुंजल को करेंगे तो सारे पित्त और कफ बाहर आएंगे। यहाँ तक कि जिन्हें टीबी की समस्या भी होती है, टैबलेट वो ले लेते हैं, टीबी की समस्या होती है, वो भी इसे करें। जो इस्नोफिलिया होता है, आपका कफ काफी पुराना हो जाता है तो इस्नोफिलिया होता है। इस्नोफिलिया आपका काफी दिन तक रह गया, फिर वो आपके टीबी का रूप पकड़ लेता है। उसके लिए होता है तो बमन करेंगे तो जितना आपका कफ वो सारा बाहर आ जाएगा। उसके बाद हम आएंगे शशांक पोज में।
तावे को हम बिछा देंगे, जो थोड़ा बहुत नोज में हमारे पानी है वो बाहर निकल जाएगा। इस प्रकार से वज्रासन में बैठते हैं और दोनों हैंड आकाश की तरफ रहेगा और नीचे की तरफ हम डाउन करेंगे और करेंगे हम कपालभाति शोधन क्रिया। इस प्रकार आप घर बैठे इस वमन कुंजन को करेंगे तो आपको फिटनेस संबंधी समस्याएं जो आप होता है कि हम फिट नहीं है, हमारी फिटनेस खराब हो और आपकी तुरंत फिटनेस वापस आएगी। और वमन को इसी प्रकार करते रहिए और अपने टॉक्सिन्स को बाहर आप निकालते रहें। आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक। थैंक यू।